लोगों का साल के बाद उर्स होता है दाता साहब हर जुमे रात तुरस होता है उन्हें लोग जमा होते हैं तो एक मौलाना ने शोशा छोड़ दिया उन्होंने कहा दी यहां तो दाता साहब की कबर ही नहीं वो तो किले में दफन है चलो मसला खत्म करो एक नया शक डाल दिया चाहे लोग बट जाएंगे इनमें इख्तलाफ हो जाएगा तो लोग कहेंगे नहीं वो तो उधर है कुछ उधर जाएंगे कुछ इधर आएंगे चलो कोई ना कोई तो फायदा होगा ना उसने शोर कर दिया जी वो जी मुझे कशफ हुआ है वैसे मानना नहीं किसी बली की करामत का खुद कशफ हो गया जनाब अपनी बारी आई तो सब ठीक है मुझे हुआ जी दाता किले में है। पाकिस्तान। आप फैसला आजम पाकिस्तान सैयद अबुल खिलाफ को और दाता साहब की मस्जिद में आके स्पीकर खोला और कहने लगे मौली साहब आप, आपने कहा दाता साहब यहां मौजूद नहीं वो किले में है इस तरह करो आ जाओ जादू हो जो सिर चढ़ के बोले फरमाने लगे इस तरह करो आओ दरबार पे दाता साहब के मजार पे मैं आवाज दूंगा दाता साहब को तो अगर दाता साहब अंदर से बोल के कह दे मैं यही हूं तो फिर मान जाओगे आओ मैं खड़ा उस स्पीकर पे ऐलान हुआ सैयद अबुल की उंगली पकड़ के लाई कहने लगे इतनी बड़ी बात आपने कर दी है इतनी बड़ी, इतनी बड़ी गया तो, लगे, मैं बुलाई तो रहा हूं आए तो सही और फिर हजरत की आंखों में आंसू आ गए फरमाने लगे अपनी मर्जी से नहीं कर रहा मैं दाता साहब से पूछ के कर रहा हूं मैं पूछ के कर रहा हूं मैंने उनसे ऐलान कर दू तुमने तो कहा सरदार अहमद कर दे तू आवाज दे देना बोल के कहूंगा मैं यही लेट तो दे दे आऊंगा बोलूंगा है ये वार वार से पार है आला हजरत रहमत के खुलाफा गुलामों को फरमा मैं आवाज दूंगा उसके बाद फिर दोबारा शोषा छोड़ने वाला ना सामने आया और ना दोबारा किसी ने ये बात करने की जरूरत